दयनीय स्थिति है। ये नॉर्थ बिहार का एक जाने माना शहरों में से एक कहा जाता है इसको, लेकिन जो व्यवस्था है यहाँ की वो दयनीय स्थिति है। यहाँ पूरा दयनीय स्थिति है। यहाँ जो है काम सही से नहीं हो रहा, जनता त्राहिमाम। जल जमाव से कितनी परेशानी हुई? अरे परेशानी ही परेशानी है, इसमें क्या है बयान करें। बहुत ही दयनीय स्थिति है। क्या नाम होगा? जी मेरा नाम मनीष कुमार जी हुआ। मुजफ्फरपुर में हुई मूसलाधार बारिश के बाद जो है जगह जगह जल जमाव की स्थिति बन गई है।
शहर के जिस रास्ते से आप निकलेंगे वहाँ पे जल जमाव की स्थिति है। रोड टूटे हुए हैं, लोग गड्ढे में गिर रहे हैं, जैसे तैसे अपनी जिंदगी गुजार रहे हैं लोग, लेकिन प्रशासन इसका सुध लेने को तैयार नहीं है। पंजाब केसरी के लिए मुजफ्फरपुर से संतोष तिवारी।